स्वागत है आपके कस्टम कार चैनल पर। और आज हम आपको दिखाएंगे बुलेट की सर्विस कैसे की जाती है। आप चाहें तो बुलेट की सर्विस अपने सर्विस सेंटर पर भी करवा सकते हैं या आप बाहर से भी बुलेट की सर्विस करवा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं स्टेप बाय स्टेप बुलेट की सर्विस कैसे की जाती है।